पानी हमने पका लिया है अच्छे तरीके से और ये देखें कितना अच्छा कलर निकला है चाय हम पका रहे हैं और ये देखें कितना अच्छा कलर आ रहा है चाय हमारी जो पिंक वाली है वो रेडी है मैंने इसके ऊपर जो क्रश किए हुए पिस्ते थे वो डाले आप कोई भी ड्राई फ्रूट डाल सकते हैं बसमिल्लामान रहीम क्या हाल है आप सबका उम्मीद करती हूँ आप सब खुश होंगे वेलकम है शेयर्स की दुनिया में तो आज हम अपने किचन में चाय बना रहे हैं पिंक टी जिसको कश्मीरी टी भी कहते हैं पिंक टी भी कहते हैं तो बहुत इजी वे से हम मैं बनाऊंगी इसको और बहुत कम चीज़ों के साथ बहुत जल्दी जल्दी तो आप घर पे ज़रूर बनाइएगा बहुत टेस्टी बनती है तो इसके लिए जो मैंने चीज़ें ली हैं ये मैंने पत्ती ली है ये देखी ये पत्ती जो होती है इसकी स्पेशल पत्ती होती है हर ग्रीन टी से ये नहीं बनती क्योंकि ग्रीन टी में बहुत सारे कलर आते हैं येलो भी आता है ग्रीन भी आता है और वो होते पत्ते सबके ग्रीन है लेकिन कलर उनके डिफरेंट होते हैं रेड भी आता है अच्छा इसमें कलर जो आते हैं ना तीन चार किस्म के आते हैं लेकिन आपने जिस ग्रीन टी का कलर रेड होगा वो वाली लेनी है ताकि इसका जो रेड कलर है वो जब दूध में जाए तो वो पिंक बन जाए तो ये मैंने तीन टेबल स्पून लिए मैं दो कप से बना रही हूँ पानी मैंने दो कप लिया है और दूध मैंने तीन कप लिया है तो उसके लिए ये तीन टेबल स्पून भर के मैंने पत्ती ली है और चीनी जो है मैंने तीन चार टेबल स्पून लिए आप हसबे जायका कह लें जितनी आपको पसंद है आप उतनी डाल लें अच्छा इलायचीज ली हैं थोड़ी सी पाँच छः एक मैंने ये थोड़ी सी स्टिक ली है दार की और ये बादियान के फूल मैंने दो लिए हैं इसमें और बहुत ज्यादा चीजें नहीं डालनी क्योंकि ये मसाला टी नहीं है ये पिंक टी है तो इसमें बस खुशबू के लिए ये चीजें जाती हैं अच्छा फिर मैंने लिए है हाफ टी स्पून मीठा सोडा जो होता है बेकिंग सोडा जो होता है वो वाला लिए बेकिंग पाउडर नहीं बेकिंग सोडा अच्छा जिसको मीठा सोडा कहते हैं और हाफ टी स्पून मैंने सॉल्ट ली है और ये मैंने थोड़े से चॉपर में डाल के तो ये जो पिस्ता होता है उसको मैंने ग्राइंड किया हुआ है चॉप बल्कि किया हुआ है तो ये थोड़ा मोटा मोटा है ये मैं ऊपर से ड्रेसिंग करूंगी इससे ना तो चलें स्टार्ट करते हैं सबसे पहले सबसे पहले हमने जो दूध है ना उसको रख देना है उबलने के लिए और जब ये उबल जाए तो इसको हल्की आंच पे हमने पकने के लिए रखना है ताकि ये अच्छे तरीके से पक जाए और इधर मैंने पानी रखा है पानी हमने बहुत ज्यादा नहीं डालना हमने दो कप डालने जो मयर वाला कप होता है तो अब मैं ये जो मसाले हैं इसके वो डाल दूंगी और इसको पकने का इसका वेट करूंगी जब ये पकना शुरू हो जाएगा फिर मैं पत्ती डालूंगी अच्छा अब हम इसके अंदर पत्ती डाल देंगे पानी क्योंकि हमारा पकना शुरू हो गया है तो अब इसको थोड़ी देर पकाएंगे और साथ ही मैं इसके अंदर ये जो मीठा सोडा है वो डालूंगी ये देखिए साथ ही उसका कलर निकल गया है जैसे ही मैंने डाला है और नमक डाल लूंगी और एक ट्रिक है वो भी आपको बताऊंगी कि इसको कैसे बनाना है आगे आपने तो अभी इसको हम पकाएंगे थोड़ी देर अच्छा आपने फेंटना बंद नहीं करना क्योंकि ये कलर निकालता है इसका ना पत्ती का ये फेंटना इसमें जरूरी चीज है ऐसे ऊपर उछाल उछाल के ताकि उसका अच्छे तरीके से कलर निकल जाए ना तो अभी इसको पकाएंगे मजीद और अच्छा इसको हमने पका लिया है अच्छे तरीके से पानी को और अब हमने क्या करना है मैंने ये एक गिलास क्रश की हुई बर्फ ली है कुछ जरूरी नहीं कि क्रश ही हो आप ये वैसे भी बर्फ डाल सकते हैं अब फिर मैं इसको फेंटती जाऊंगी और पकाती जाऊंगी और ये देखिए कितना अच्छा कलर इसमें आ रहा है तो इसको ऐसे में पकाऊंगी इसीलिए हमने सबसे पहले पानी कम रखा था क्योंकि हमने बर्फ डालनी थी तो अब इसको और पकाएंगे मजीद पानी हमने पका लिया अच्छे तरीके से और ये देखें कितना अच्छा कलर निकला है तो अब मैं इसके अंदर मेरा दूध जो है ना उसको भी बॉयल आ गया है तो दूध डाल दूंगी चले और ये देखें कितना अच्छा कलर है अभी मैं इसको मजीद पकाऊंगी और कोई हमने आर्टिफिशियल कलर नहीं इसमें डाला कुछ भी नहीं डाला इसका कलर अपना है नेचुरल जो है अभी इसको मजीद पकाते हैं चाहे हम पका रहे हैं और ये देखें कितना अच्छा कलर आ रहा है अगर आपको लगता है कलर इसका इतना डार्क नहीं है तो आप रेड कलर जो है ना वो लाइट सा डाल सकते हैं उससे पिंकिश हो जाएगा ये और ज्यादा डार्क हो जाएगा अच्छा अब मैंने ये जो चीनी है वो डालनी है इसके अंदर सारी चीनी डाल दूंगी आप हसबे जायका जितनी आपको पसंद है उतनी डाल लें अगर फीकी रखनी है तब भी आपकी मर्जी है फीकी पका लें और बाद में ऊपर से डाल लें तो अभी इसको मजीद पकाएंगे हम चाय हमारी जो पिंक वाली है वो रेडी है और जिस जो ट्रिक मैंने आपको बताई है उस ट्रिक के साथ अगर आप बनाएंगे तो इस पत्ती का कलर बहुत अच्छा आता है चाय में और आप जरूर बनाइए जल्दी जल्दी बन जाती है बहुत टेस्टी बनती है लेकिन इसको पकाना बहुत ज़रूरी है दूध को भी और कह जो इसका कहवा होता है उसको भी और इसको अच्छे तरीके से पका लें ताकि जितना आप पकाएंगी उतनी टेस्टी बनेंगी ये चाय तो अब इसको निकालते हैं कप में क्योंकि हमारी चाय तो रेडी है मैंने इसके ऊपर जो क्रश किए हुए पिस्ते थे वो डालने आप कोई भी ड्राई फ्रूट डाल सकते हैं बादाम डाल सकते हैं कैशोनट डाल सकते हैं जो आपको पसंद है तो आज हमने कश्मीरी पिंक टी बनाई है बहुत इजी वे से मैंने आपको सिखाई है बहुत जल्दी बनती है और बहुत टेस्टी भी बनती है तो जरूर बनाइएगा और मुझे अपनी खास दुआओं में याद रखिएगा अब मेरी तरफ से अल्लाह हाफिज़